बातें छोड़ो, मुझे बताओ कि मुझसे बात हुई तुम्हारी, क्या कहा उसने? ठीक है, हर कहानी के पीछे एक और कहानी। कभी कभी गलतफहमी की दीवारें छीन जाती हैं, कि सच नजर नहीं आता। ये तो मैं तुम्हें समझाई थी। गलतफहमियां रिश्तों की खूबसूरती को खत्म कर देती हैं। दीवारें उठ जाती हैं और दरारें पड़ जाती हैं। उसने मुझे मिलकर सब बताया। उसने मुझे बताया कि वो मुझे कितना ढूंढ रहा था। आमिर ने उसे डराया, धमकाया। मेरे पास उस यकीन करने के अलावा और कुछ नहीं था। पता नहीं सच कह रहा था या झूठ। मुझे तो मानना। उसने कहा कि उसके साथ ऐसे कुछ हुआ था जिसका हमारे साथ हुआ। ऐसा ही हादसा। फिर हमारा भी फोन बंद था, उसका भी फोन छिन गया था। उसने कांटेक्ट करने की कोशिश तो की, मगर रास्ता हो नहीं पाया। बस उसके साथ रात। चलो अब सोते हैं, बहुत देर। मगर उमर अगर मगर कुछ नहीं।